हाँ जी, आ डिवाइडर है जी अपने, ये अपने आ चीज़ खोल लेनी है आह जी। ये पर अपना ग्राउंड फ्लोर के जी मैं वीडियो बना रहा वो अपना फस्ट फ्लोर के जो अपने कटिंग करना ये आ बिच गुंजाइश होंगी ये आह कलर जी आह आ थोड़ी जी अपने तो कटिंग कर देनी उरे तो जिन्नी अपनी नीका ला रहे अपन आ देखो जी जी ठोस वाली जगह वो छड्ड लेनी अपने जी खाली जगह अपने वो कटिंग कर देनी अपने इन्नी कटिंग होनी अपनी इस चीज़ की एन पूरी प्रॉपर सही होनी चाहिए बिल्कुल ग्राइंडर के नाल अपने कसता फिर इन्हें प्रैस होन ला जाना देखो जिमें ये गुंजाइश ज़्यादा वो है ही नहीं गुंजाइश ये उपरले फस्ट फ्लोर वाले बस इन्ना कम है जी सही हो जाना जी।